जंको द कामो सहज प्रणता प्रणयादि भीति बासल मोह गुरु गौरव सेव भावै संचितस्य तस्य श्रद्धी संतनु मापुरेते गोविंदादि पुरुषा तमहं भजामि गोविंदादि पुरुषा तमहं भजामि गोविंदादि पुरुषं तमहं भजामि।
this slok is very important. Everybody have to learn this slok and have to attend to Krishna. Bhagavad Kirti Upad. And in this verse, Brahmaji very clearly explained jam krodha kamo sahaja pranayadi bhiti vatsalya moho guru gaurava sevva bhavai sanchitasya tasya sadisin tanumapuri and govindam adi purusham tamaham kajana. And I worship that supreme abode of those who contemplate him with the feelings of lust, anger, the natural intimacy of friendship, fear, parental affection, bewilderment, reverence and servitude, attain bodies or subtle body associate of Bhagavan with various degrees of beauty and qualities and corresponding to their individual meditation, I worship that original and personality Godhead and Govinda. Oh, you can't say that. Your opportunity or not? Only have English. They have no Portuguese? Okay. Are you Pundarik Kaksha? Preparing for his surprise. Preparing there, huh? Post inside him. Because you are sitting. Então aqueles que contemplam ele com sentimentos de luxúria, ira, a intimidade natural de amizade, medo, afeição parental. Como fala Beluda? Confusão, humor de reverência e humor de serviço alcançam corpos suscetíveis para a associação de Bhagavan com vários níveis de beleza e qualidades correspondentes a essas meditações individuais. Eu adoro a personalidade original Govinda. And the six enemies in the heart of the conditioned soul. Fala, português. Fala. Existem seis inimigos no coração da alma condicionada. Kama, Krodha, Lobha, Moha, Luxúria, Raiva, Ira. Desculpa, Luxúria, Raiva, Cobiça, Ilusão, Orgulho, Apego. Because that is these six things and the heart of the conditioned soul. But five you can to engage to Krishna seva. Mas cinco desses inimigos você pode ocupar deles no serviço a Krishna. Kama means lust, transcendental lust. Kamat gopa, gopis, they attend to Krishna with their transcendental lust. Kama gopa. Kama é luxúria transcendental. As gopis alcançaram a Krishna com a luxúria transcendental. Kamsa bhayat. Kamsa he also attained to Lord with fear. Kamsa alcançou a Deus através do medo. Kama desat. This means enviousness with Krishna. That's called Sisupal Chediraj. Desha significa essa inveja em relação a Krishna. Quem alcançou a Deus dessa forma foi and kama desat bhayat snehat. Snehat means with love and affection. Pandavas, they attend to Krishna with their love and affection. Sneha são os pandavas. Alcançaram Krishna com amor e afeição. Pardon? No. How the devotees, they attend to Lord.
काम माने ट्रांसेंडेंटल लास्ट गोपीज कामात गोप्पा गोपीज दे अटेन टू लॉर्ड विद देयर ट्रांसेंडेंटल लास्ट कामात देशात देशात मीन्स एनवियसनेस शिशुपाल चेदिराज शिशुपाल ऑलवेज ही एनवियस विथ कृष्ण फॉर दिस रिगार्ड ही ब्लेस हिम टू कृष्ण. Então, como os grandes devotos alcançarão o Senhor Supremo? Né? Kama, as golpes alcançarão a Deus com essa luxúria transcendental. Né? Por exemplo, deixa significa inveja. No caso, Shishupala alcançou a Krishna com esse monte de inveja em relação a Krishna. Kama, desat, bhayat. Bhayat means? Fear. Kamsa, olejiva. Fear from Lord Vishnu. Vai através do medo. O Senhor, por exemplo, cansa, estava sempre com muito medo do Senhor Vishnu. Because at that time of marriage ceremony of Devaki and Vasudev, that time Kamsa, he also drove the chariot of Devaki and Vasudev. In the meantime, a real sound came. And that divine sound came. Are murk, Kamsa, foolish Kamsa. And you have so much love and affection with your sister Devaki. And but do you know the womb of eighth womb of Devaki, Vishnu, he will kill you. E aí então o que acontece? Kamsa, ele tinha muito amor e carinho pela irmã dele, Devaki, tanto que no casamento da irmã Devaki com Vasudeva, o próprio Kamsa conduziu a carruagem dos noivos. Mas aí no meio do caminho, depois do casamento, uma voz aérea, uma voz dos céus, começou a falar bem alto. Ó, Kamsa, seu tolo, você tem muito amor, carinho pela sua querida irmã Devaki. Mas você sabia que o oitavo filho de Devaki vai ser o próprio Vishnu que vai te matar? So from that day, Kamsa completely absorbed fear from Vishnu. Então desse dia em diante, Kamsa estava sempre morrendo de medo de Vishnu. Because that is called Mrityubhay. Mrityubhay means fear of death. And Vishnu, he will... kill to me. Então ele tinha esse medo da morte. Muito bem. Krishna vai me matar. Vishnu vai me matar. Even when Kamsa, he was sleeping, and he dream coming, Vishnu is coming and to kill to him. Mesmo quando ele dormia, ele sonhava que Vishnu estava vindo para matá-lo. Sometimes Kamsa in his dream, that time he afraid, Vishnu. Kamsa sonhava. Vishnu is coming and killing to me. Krishna, Vishnu. Kamsa sonhava e acordava totalmente absorto, achando que Vishnu está chegando, Vishnu vai me matar, Vishnu está vindo me matar. And in this way, Kamsa, he absorbed with Vishnu with fear. Assim, Kamsa se absorveu no Senhor Vishnu através do medo. Asneha, Asneha means love and affection, Pandavas. Agora o exemplo de que se absorveu em Deus. Yudhishthira, Bhima, Arjuna, Nakul, Sahadev, Draupadi and Kunti. Pandavas, they also always absorb with Krishna. Os Pandavas também sempre se absorvem Krishna através da afeição. Yudhishthira, Bhim, Arjun, Nakul, Sahadev, Draupadi, Kunti. For this regard, Krishna always staying in their house. Eles têm tanta amor e afeição por Krishna, por isso Krishna está sempre na casa deles. Juang nilake बत भूरी भागा जे सम गृहानं बसतीति सक्षत. नारद ऋषि हिमसेल्फ ग्लोरिफाइड टू पांडवज. हे युधिष्ठिर महाराज पांडवज, हाउ यू आर ग्रेट फॉर्च्यून, ऑलवेज कृष्ण स्टे इन योर हाउस एंड इफ यू हैव एनी कैलामिटी प्रॉब्लम एंड कृष्ण कम्स and solve all your problems. For this regard, all the demigods and demigoddesses headed by Brahma used to come Yudhishthira Maharaj house and taking the dust from their door. Então Narada Rishi, aí o próprio Narada glorifica os Pandavas, Yudhishthira Maharaj, nesse verso. Ó Yudhishthira Maharaj, como vocês são tão afortunados. Qualquer problema que acontece na vida de vocês, Krishna sempre vem para ajudar vocês. Krishna está sempre na casa de vocês. Por isso que vários grandes rishis e grandes sábios, personalidades, vêm sempre à casa de vocês para pegar essa poeira que fica no batente da porta. So that means
Pandavas, they also attend to Krishna with their love and affection, sneha. Pandavas alcançaram Krishna com amor e afeição, sneha. Kama, desad, bhayat, snehat, samandhat. Samandha means knowledge of relationship, samandha gyan. And that is called Jadubhangsi. Understand, Jadubhangsi? That means, and Dharaka Jadubhangsi, they always thinking Krishna, he comes in our dynasty. Então, quem se relacionou a Krishna, se absorveu em Krishna com o Sambandha, relacionamento, são os Jadubhangsis, as pessoas da dinastia do Yadu, né, Yadavas. Eles sempre pensam, ah, Krishna apareceu na nossa família, na nossa dinastia. And for this regard, Krishna, his name is also Jadav, Jadubhangsi. He came, he appears in Jadubhangsa. Por isso Krishna é chamado de Jadav, porque ele apareceu na dinastia dos Yadavas. Yeah, Vrishnivamsa means Jadubhangsa. Na verdade, Vrishnivamsa, essa dinastia também é chamada de Jadubhangsa. Or Kama, Desa, Bhaya, Srinihat, or Bhakti Bhavan Vibhu. Narada Rishi told, and we attend to Krishna with our devotional service, bhakti. E a outra maneira de alcançar Krishna, como Narada Rishi diz nesse verso, é através de bhakti, como o próprio Narada fez. Understand? So here Brahma Sanghita also very clearly explained, Gurudev explained very nice this verse. And Kamo, or again, Jang Krodha Kamo Sahaja Pranayadi Bhiti Vatsalya Moha Guru Gaurava Sevya Bhavai Sanchanta Tasya Sadishin Tanu Mapurete Govinda Adi Purusam Tamaham Bhajami. And in this way you can absorb with Krishna, then when you will give up your body, you will attain to Lord. Então, como esse verso aqui explica, o Senhor Brahma Ji explica aqui, e Gurudeva também dá uma explicação maravilhosa desse verso, que a gente se absorve e pode se absorver a Deus de todas essas formas, diferentes formas. E aí, no fim, depois a gente alcança Krishna. Quando abandonar o corpo. Even your conditional stage, Baddha Dasa, if you absorb with Krishna, and with any mood, you attain to Lord. Então, até mesmo nosso estado condicionado, só da gente se absorver em Krishna, né? Se concentrar, se absorver em Krishna com qualquer tipo de humor, a gente vai alcançar ele. But we have to reject those who are unfavorable for bhakti. Mas sim, você tem que rejeitar aquilo, aqueles que são desfavoráveis a bhakti. Which are that? Krodha. Krodha means anger. Por exemplo, o humor de você ter raiva de Deus. You have to reject these things. O humor de raiva de Deus, você tem que retirar isso do seu coração. Or another, envious. Also, this is an unfavorable for bhakti. Outro humor desfavorável a bhakti é dvesha, que é você inveja de Deus. Isso também é desfavorável para bhakti. Or another, gaurabuddhi. Gaurabuddhi means have to reject of the opulence mode from your heart. Até mesmo Gaurava Buddhi, que é você ter um monte de opulência, de temor e veneração em relação a Deus, você também deve tirar isso do seu coração. If you think Krishna is Bhagavan, then you cannot attain to Goloka Vrindavan. Se você acha que Krishna é Deus, não tem como você Bhagavan, não tem como você alcançar Goloka Vrindavana. But in the beginning of the sadhak, always thinking Krishna is Bhagavan. Isvara Parama Krishna Sachidananda Vigraha Anadiradi Govinda Sarvakarana Karana. He's Bhagavan. But he performs sweet Leela. Madhurja Leela. Sweet Leela. This thing. For this regard, Jayadev Goswami Pad in his Gita Govinda. Arising. Pralaya Pradijale Dita Bhana Sivedam Bihita Dahitra Charitra Takhedam Kesavadrita Meena Sarira Jaya Jagadish Hare, Jaya Jagadish Hare. Jaya Jagadish, who is the supreme controller of universe? Jagadish, sir. Krishna é o Senhor Supremo, né? Ele é o Senhor Supremo. No começo a gente deve usar que assim, deve estabelecer na verdade que Krishna é o Senhor Supremo. Como Jayadeva Goswami explica nessa canção,
da Shavatara Sutra, né? Que Krishna, ele é a fonte de todas as encarnações e é o Senhor Supremo original. É? Same Krishna, Jagadishwar Bhajanandan Krishna. He manifests in the form of Matsya, Kurma, Varaha, Nishinga, all this. E esse mesmo Krishna, Keshava, o Senhor Supremo Original, ele mesmo se manifesta nessas várias outras formas de Matsya, Kurma, Nishinga, Varaha. And so for this regard, he had also explained very nice this sloka, the Jang Krodha Kama Sahaja Pranayadi. Sahaja means spontaneous. And love and affection with Krishna. Esse verso 55 do Brahma Sahita explica claramente, Sahaj significa que o amor e a afeição por Krishna é espontâneo. And not, what is it called? Artificial. And não é algo artificial. And spontaneous coming in the heart, love and affection with Krishna. É algo que vem espontaneamente no coração, um amor e afeição por Krishna. As I give an, Vishwanath Chakravarti Pad give an example, when mother, she gives birth the baby, automatically milk coming from her breast. Srila Vishwanath Chakravarti Pad dá um exemplo. Quando a mãe dá luz a uma criança, naturalmente leite vem no seio da mãe. That is not artificial, and spontaneous coming. That is called Vatsala, mother, spontaneous parental, Vatsalabha, motherhood, in the heart of, with her baby. Isso é um exemplo de sahaj, espontâneo, natural. Então, quando a mãe tem um filho, né, uma mulher tem um filho, naturalmente ela tem esse amor maternal tão forte, que se manifesta como esse leite nos seios. So that is called sahaj. Sahaj means spontaneous, no natural, no artificial, nothing. Então, isso é o sahaj. Sahaj significa espontâneo, natural, não artificial, mas totalmente natural. So why is it? Because Brajavasi, the residents of Braj, they have spontaneous love and affection with Krishna. Why? Because they are called the eternal potency of Krishna, Krishna Sarup Shakti Prakash. Então os habitantes de Vrindavan têm amor e afeição por Krishna naturais. Por que é natural? Porque eles são Swarupa Shakti Prakash, a manifestação da potência interna de Krishna. So Brajavasi, residents of Braj in Golok Vrindavan, they are called Ragatmik Jan. Raga Atmika Ragatmik Jan. Então os habitantes de Vrindavan eles são chamados de Ragatmik Jan. Eles têm, raga atmika significa raga atmika, eles têm esse amor espontâneo por Krishna, natural. And, raga atmika, não sei, raga atmika, raga atmika, they are spontaneous love and affection with Krishna. And no artificial, they are spontaneous in their heart. Vocês entendem, raga atmika significa que o amor que eles têm por Krishna é totalmente natural, espontâneo, não é artificial, é algo espontâneo. And, just I gave example, mother, she has spontaneous love and affection with her baby, not artificial. And sometimes India, but here maybe, and sometimes the lady, they have no sons and daughter, that times they also, what is it called? Adopt. Adopt son. Yeah. And a small baby, and taking. And but how to feed the breast milk to baby? Então, this is not her own, own baby. But breast milk, how is it coming? And not coming. And that is the artificial. That time they are doing and nourishment the baby artificial and artificial love and affection. Então, os Brajavasis têm esse amor e afeição espontâneo em seus corações para Krishna, né, em relação a Krishna, como o amor de uma mãe pelo seu filho, né? A mãe tem um filho e naturalmente esse amor vem do seu coração para o seu filho. Na Índia, acho que aqui no Brasil também, em todo lugar, mulheres que não conseguem ter filhos, elas adotam filhos, crianças, né? Então adotam crianças, bebês pequenininhos, às vezes já são adotados, só porque o filho não nasceu daquela mulher, ela não tem leite, né, no seio para dar, para alimentar a criança. Então ela acaba cuidando da criança, nutrindo a criança com leite artificial, não é o leite do seio. Então esse amor também é um amor artificial que ela desenvolve pela criança. I understand. For this regard, that is called Bukarna Dhundugari Kathakami. Understand? In Padma Puran, the story of Gokarna and Dhundukari. And Dhundukari, she was not own son. Então, o que acontece? Está relacionado aqui, isso aí a gente pode relacionar com a história de Gokarna e Dhundukari. Dhundukari, ele não era realmente filho biológico da Dhunduli. So for this girl, their life problem. You know this story, então, if I tell too much. Por isso que deu um problemão, né? Vocês conhecem essa história, né? And, não vou falar tudo agora. Dhundukari, and he was not and
Atmadei Brahmanas, original son. Porque Dundukara, ele não era filho biológico de, do Atmadeva Brahmana, do pai. So their life was spoiled and just everything was finished. Então a vida foi uma desgraça, foi tudo horrível na família, and foi horrível. So, why am I saying? Because here this sloka is saying, sahaja, jang krodh kamo sahaja pranayadi, sahaja pranay. Pranay means spontaneous love and affection with Krishna. Então esse verso diz claramente, né? Sahaja pranay. Pranay significa esse amor e afeição por Krishna, que é sahaja, totalmente natural e espontâneo. Because iste sarasika raga param avishtata bhavit. Tarmaita bhavit bhusa ragatmika kadita. Brijavasi jan, they are called ragatmik jan. Why? Because they spontaneous love and affection with Krishna. And they are called the sarusakti prakash, direct manifestation of Krishna's internal potency, sarusakti prakash. Os brijavasis são chamados de ragatmika jan, porque eles têm esse amor e afeição espontâneas por Krishna. E também porque, outro ponto, que eles são swarupa shakti prakash, manifestações da potência interna de Deus. So for this regard, there are two things in their heart. Brajavasis, two things in their heart. Os Vrajavasis têm sempre duas coisas em seus corações. What are the two things? Fala. Iste Sarasikarago Param Avishta. Spontaneous they are according to the Ras, Melus. They also love and affection with Krishna. And Subal Sridham, the spontaneous Sakkabhav towards Krishna. Então a primeira característica é que eles vão estar sempre sentindo essa... esse amor por Krishna de acordo com a raça, com o amor que eles se relacionam com Krishna. Por exemplo, Subal e Shridam vão estar sempre sentindo essa afeição como amigo em relação a Krishna. Ananda Jashoda, they are spontaneous love and affection with their parental mood. Já Ananda e Jashoda sentem sempre esse amor de pai e mãe com Krishna. Gopis, they are called singers. And Madhurjaras, sweetness mood. Spontaneous in their heart. Já as Gopis sentem espontaneamente esse singaras. Esse humor conjugal. So, iste sarga, param avishta. Param avishta means 24 hours they observe with Krishna, with their own mood bhava. E param avishta, 24 horas por dia eles estão totalmente absortos em Krishna, com esse humor que eles sentem. And they never forget to Krishna. One second they can't forget to Krishna. Nem por segundo eles se esquecem de Krishna. Subal, Sridham, Nanda, Jashoda, Gopis, 24 hours they observe with Krishna. Subal, Sridham, Nanda, Jashoda estão absortos em Krishna 24 horas por dia. For this regard, they are called Ragatmik Jan. Por isso eles são chamados de Ragatmik Jan. Arbaddhaji, doing bhajan and sadhan, under guidance of Guru Vaishnav, and they thinking how will receive on the sprinkled mood of Nitya Siddha Brajavasi. Já uma alma condicionada fazendo sua bhajan e sadhan, sob orientação desses... associados de Krishna, essa alma condicionada está orando e pensando quando que eu vou poder obter uma gota desse humor desses associados eternos. How will receive the one the sprinkled mood of Brajavasis? Como poder receber uma gota desse humor dos Brajavasis? At the stage of Bhavadasa. Quando você chegar no estado de Bhava. Understand? Shuddha Shuddha Satta Vishyatma Prema Sujjantum Bhako Ruchi Vichitta Smarchina Krid Aso Bhava Uchyate. Parami bhajan and sadhana, sadhana bhakti. Your heart, sadhak's heart will be neat and clean. Then on the platform of sandhini, then samvit will manifest. Então o que acontece? Você chega no estado de bhava. Como, né? Fazendo sadhana e bhajan, seu coração vai ficar totalmente limpo, imaculado. E aí sandhini vai surgir no seu coração. E na plataforma de sandhini, samvit vai se manifestar. Then radhini shakti will come. E aí depois Ladini também vai vir, Ladini Shakti. Sambit means that your transcendental knowledge, aprakita chit gyan. Sambit significa o conhecimento transcendental, aprakita chit gyan. Or Ladini, ananda, full of bliss manifest. E Ladini é ananda, bem-aventurança suprema se manifestará. That time heart will be very soft. E aí seu coração vai ficar muito suave. Understand? Macio. When sadhak will come in the stage of bhavadasa, that time his heart will be very soft. Chittas marchina. Chittas marchina significa que no estado de bhava, o coração do sadhaka fica muito suave e macio. Or before coming, bhava, heart is very hard. Mas antes de bhava, o coração é muito duro.
शुद्ध सुप्त विशेषात्मा प्रेम सृजन समभाक रुचि भी चित्त स्मार्शिन क्रीदसु भाव उच्यते रुचि भी कांति भी ऑन द स्प्रिंकल मूड ऑफ ब्रजवासीज मैनिफेस्ट योर हार्ट विल ओवरजॉय एंड ऑलवेज विल अब्सॉर्ब विद ब्रज कथा नॉट अदर कथा. Então, se nem que seja uma gota desse humor dos Vrajavasis se manifestar no seu coração, você vai estar sempre absorto apenas em Vrajakatha e nada mais. É? Subhav dasa. É? Heart will be very soft. É? So, suddha satta visishatma prema sujjan sambhavako ruchi vi chitta smarsino kridaso bhav uchyate. É? After bhav, then prema will manifest. Você vai estar sempre absorto em Vrajakatha, muito feliz. E depois de Bhava, Bhava Dasha, vem Prema. And when Prema manifest, that will be dancing, singing. Evam Vrata Sapriya Nama Kritva Jatanu Rago Dujutta Uchchai Hasoti Atho Rodoti Roti Gayan Unmadava Dhritati Loko Vajja Sinnan Svadrani Rathanga Pane जन्मानि कर्मानि जनी च लोके नमानि गीतानि तदार्थकानि गायन उन्मादवत् नित्यति लोकवाज्य. सुखदेव गोस्वामी पाद टोल्ड टू परीक्षित महाराज प्रेम मैनिफेस्ट वन्स हार्ट दिस इज द सिम्टम. यू नो दिस श्लोक व्हाई नॉट लर्निंग दिस श्लोक यू व्हाई विल ट्रैवलिंग विथ मी लर्न श्लोक. Learn. Yeah, very nice loka. Many times. Srinnan Subhadrani. Srinnan means listening. Krishna Katha. And Subhadrani. Yeah, sweet pastimes of Krishna. Krishna Katha. And auspiciousness. Krishna Katha. Srinnan Subhadrani. Rathangapani. Janmani. Karmani. Jani Chaloke. How Krishna takes birth from the womb of Mother Yashoda. जन्म कर्मणी एंड ही परफॉर्म स्वीट लीला ऑल्सो ही टेक्स बर्थ फ्रॉम द वोम्ब ऑफ मदर जसोदा एज लाइक ह्यूमन बीइंग प्राकृत शिशुवत है. टुडे कृष्ण ही टेक्स बर्थ फ्रॉम द वोम ऑफ मदर जसोदा है. मदर जसोदा सी गिव्स बर्थ ट्विन्स and Krishna and Yogamaya. That is called Anuja. Anuja means is what? Srimad Bhagavatam, Sukadeva Goswami Pad told Anuja. Anuja means one who takes birth later. Later Anuja. That is called. And that means Krishna, he takes birth from the womb of Mother Yashoda. Then, after a few seconds, then Yogamaya, she took birth. So for this is Anuja. Anuja or Anuja. Anuja, that is called masculine gender. Or Anuja, Anuja, that is called feminine gender. Understand? So he had very clearly explained. Madar Yashoda, she gives birth and twins, Krishna and Yogamaya. But when Vasudeva Maharaj, he came in Gokul and brought Mutradhis Krishna, baby. But Vasudeva Maharaj, he did not see Yashodanandan Krishna. Only he saw, what is called, baby girl, Yogamaya. So Vasudeva Maharaj, he put his son, that is called Vasudev Krishna, and he took Yogamaya. Actually, here Tattva Siddhanta, and when Vasudeva Maharaj brought his son, which son? Vasudev Krishna. And here Nandanandan Krishna is here already. That is called Yashodanandan or Nandanandan Krishna. That Vasudev Nandan, he entered in Nandanandan Krishna. Because Nandanandan Krishna is called Purna. Purna means complete.
और वासुदेव कृष्ण इज कॉल्ड अंश. सो अंश अंश मीन्स पार्ट एंटायर इन कंप्लीट फुल. हाँ बोला. Então, quando está de pleno, você vai ficar totalmente absorto, cantando, dançando, sentindo sempre essa felicidade suprema dos passatempos de Krishna. É como se tivesse muito importante, o nosso Vajrayana, e todos deveriam aprender. Então, o que acontece? O devoto vai estar sempre absorto em se lembrar desses passatempos de Krishna, como Krishna nasce, como ele faz doces passatempos. Hoje, Krishna nasce do ventre de Mãe de Yashoda. Hoje é Janmashtami, Krishna nasce. Então, na verdade, o que acontece? Mãe de Yashoda dá luz a gêmeos. Gêmeos, Krishna e Yogamaya. Como essa expressão no verso explica claramente. Anuja. Então, Anuja, irmã mais nova. Então, Anuja é feminino. Irmã mais nova. Não é Anujo. É Anuja. Então, Yogamaya é a irmã mais nova de Krishna. Ou seja, mãe de Yashoda primeiro deu a luz a Krishna. Depois deu a luz a Yogamaya. Só que o que aconteceu? O que aconteceu foi o seguinte. Vasudeva Maharaj, quando ele veio de Mathura, trazendo Dwarakadhish Krishna, bebezinho. Mathuradhish Krishna. Mathuradhish Krishna, bebezinho. Ele atravessou o rio de Yamuna. E aí quando ele chegou lá na casa de Nanda Baba, ele na verdade não viu os dois bebês, Krishna e Yogamaya. Ele só viu Yogamaya, uma bebezinha, mulher, menina, bebezinha. E aí Vasudeva Maharaj deixou o filho dele, que era Vasudeva Krishna, deixou e pegou a bebezinha Yogamaya. E também tem um outro ponto. Na verdade, quando Vasudeva Maharaj trouxe o filho dele, Vasudeva Krishna, na verdade ele é uma ancha. Esse Vasudeva Krishna é uma ancha, uma porção, uma expansão do Krishna completo, que é o Krishna de Vrindavana, Purna. Então aí quando ele trouxe o Krishna de Mathura, quando o Vasudeva Maharaj deixou o Vasudeva Krishna lá, esse Vasudeva Krishna entrou no Krishna Purna, que é o Krishna de Vrindavana. This is the Tattva Siddhanta. But Vasudeva Maharaj thinking, I left my son. This is not true. And also this is true, he left his son. Another words also. But his son is what? Called? Angsa. Part. And Nandanandan Krishna or Yashodanandan Krishna, that is called Purna. Then when Vasudeva Maharaj left, taking the Yogamaya, then Nandanandan Krishna, baby Krishna start to cry. Baby cried. And then the maid of Mother Yashoda, she also gave information to Nanda Maharaj. Then Nanda Maharaj, he called the brahmanas before cutting the umbilical cord, Nadi Chada. Then Nanda Maharaj, he also gave Soma donation Brahman to this. These are things. That is called Jata Karma. Jata Karma means this is the what they call Narichadan. That you cut cutting the umbilical cord ceremony. That time Nanda Maharaj, he gave so much donation to the Brajavasis. What did he give? Nanda ke ananda bhayu, jai kanaiya lal ki, hati dilo, ghoda dilo, ar dilo pal ki, nanda ke ananda bhayu, jai kanaiya lal ki. Brajavasi they are singing. Brajavasi they did not sing, je Nanda Maharaj, son Krishna, they are singing, nanda ke ananda bhayu. Well, how Krishna, baby Krishna is very beautiful and attractive, and that is the embodiment of bliss. For this regard, they did not utter Krishna. So they are saying, Nandako Ananda Bhayo. Ananda Bhayo means here, manifest, but appear. Which appear? The direct, full of bliss, Ananda Murti Ghana. And Krishna is called Ananda Ghana Murti. Raso Raso Vaisa Jeva Labdhar Nandir Bhavati. So for the Brajavasi, Nandake Ananda Bhayo. जय कन्हैया लाल की हाथी दिलो घोड़ा दिलो नंद महाराज ही डिस्ट्रीब्यूट गिव डोनेशन टू ब्रजवासी दोज आर यंग बॉय वेरी यूथ यंग नंद महाराज गिव देम हॉर्स टेक वन हॉर्स बिकॉज यंग बॉय कैन सिट ऑन द बैक ऑफ हॉर्स एंड झिक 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 झिक
So saying Nandake Ananda. Hati, Hati means elephant. Those who are not young, little bit old. Okay, take one. Elephant. They are saying there. Nandake Ananda Bhavi. Hati Dula Ghoda Dula Palki. Palki means Palankyo. Those who are very old person. Nanda Maharaj means take one. Palankyo. Palki. Sit on this. Understand? And also many kinds of sweets. Understand? Maybe later we will be discussed. Guru Premanandi. Balu Nanda Maharaj ki. Okay, now give Hindi class. Então, Vasudeva Maharaj, ele foi e. Então, Vasudeva Maharaj pensou: deixei meu filho aqui em Gokula. Isso não era verdade, mas ao mesmo tempo também era verdade. Né? Então, assim. Porque na verdade ele também deixou esse Amsha, que era o Krishna de Mathura, que entrou no Krishna Purna de Vrindavana. E é o que aconteceu antes, depois que isso aconteceu, a Sera Maharaj foi embora, o Krishna, filho de Yashoda ali, Nandanandana, começou a chorar. Isso que chorou, a serva de mãe de Yashoda mandou chamar Nanda Maharaj. Nanda Maharaj, o que ele fez antes de cortar o cordão umbilical, na Aricheda, antes de ter o corte do cordão umbilical, Nanda Maharaj fez o Jata Karma Sanskara, que ele deu em doações. Ok, my heart will listen to you. Fez muitas doações, começou a dar doação para muita gente presente, para todos os Vrajavasis, muita doação. Então, mais tarde eu vou falar sobre isso. E aí, os Vrajavasis cantam Nanda que Ananda Bhai, significa que não foi Nanda Maharaj, não teve um filho. Time que ele teve a própria personificação da bem-aventurança. Krishna é a personificação da bem-aventurança, ele é tão lindo, atraente, maravilhoso. Todos os Vrajavasis estavam muito felizes. E Nanda Maharaj também, ele deu em doação cavalos para as pessoas que eram jovens, que podiam trotar no cavalo. Deu elefantes para as pessoas mais velhas. Tic-tac, e palanquins, inclusive, para quem é muito velho e não consegue nem andar, palanquim para a pessoa ser carregada. Então ele deu também doce para muita gente, para todo mundo. Eu vou falar sobre isso mais tarde. Já, legal, hein, Hindi? Ok. So now, Hare Bol, Dhanavad, Hare Krishna. Aí, tomar beta, tig, é? Okay. Okay, Onga Gyana Timirandrasya Gyana Anjana Salakaya Chakshunitam Jena Tasmai Sri Gurave Namam Gurave Gaura Chandraya Radhika Vitadalai Krishnaya Krishna Bhaktaya तद्भक्ताय नमो नमः वंशाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः वंदे गुरुपदवदन्दं भक्तबिन्दसमन्वितं श्रीचैतन्यं प्रभुं वंदे नित्यानन्दसहोदितं नन्दनन्दनं वंदे राधिकाचरणोद्यं गोपीनां समयुक्तानां वृंदावन मनोहरम तवैवास्मि न जीवामि तया विना इति विज्ञायते राधे तंग नयामि चरणांतिके हा देवी काकुभर गद गद यद्वाच जाचि निपत्ते भुवि दंडवद भुटार्ते अस्स प्रसादमबुदस्स जनस्स कृत्वा गंधर्विके निजगणे गणनां विदेहि अंगस्यामिलि जटा मुंदे कितेन्द्रे वरं जड्डं जाच गुड रोचि सं पट्टं बरस श्रिया बिन्दारण निवास मिद्र सद्धामदि दामोदरं राधास्कंद निवेश रज्जलो भुजं धायंस्तु दामोदरं तवैवास्मि न जीवामि तया विना इति विज्ञायते राधे तंग नयामि चरणांतिके वंशे विभूषित करान्नवनीरदाभात् पीताम्बरादुर्न बिम्बफलादृष्टात् पूर्णेन्दु सुंदर मुखात् अरविंद नेत्रात् कृष्णात् परम तत्त्वं किमोऽपि अहं न जाने कृष्णात् परम तत्त्वं किमोऽपि अहं न जाने श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौरभक्त
भक्तवृंद हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे ओ पुट द अनदर फोन बिकॉज समटाइम दिस डिस्कनेक्ट दिस इंटरनेट Samsung राधा Samsung फोन की कनेक्टेड हिज फोन इज वेरी पावरफुल सो हाँ सर्वप्रथम मेरे गुरुपाद पद्म नित्य लीला प्रविष्टं विष्णुपाद अष्टोत्तर सदस्य श्रीमद भक्ति वेदांत शिल वामन गोस्वामी महाराज एवं नित्य लीला प्रविष्टं विष्णुपाद अष्टोत्तर सदस्य श्रीमद भक्ति वेदांत शिल नारायण गोस्वामी महाराज अभयचरण कमली कमल में अनंत कोटि साष्टांग दंडवत ज्ञापन करता हूँ। तत्पश्चात नित्य लीला प्रविष्टं विष्णुपाद अष्टोत्तर सतसमाद भक्ति वेदांत स्वामी महाराज एवं उपस्थित समस्त वैष्णव वैष्णववृंद मातृवृंद गौरगत सज्जनवृंद हरिकथा पिपासु शत्रुवृंद सभियों के चरण कमलों में मेरा यथाथ दंडवत प्रणाम स्वीकार हो। आज अतीब सुंदर पवित्र तिथि है क्योंकि परात्पर परतत्त ब्रजनंदन श्याम सुंदर की आज आविर्भाव तिथि हम मना रहे हैं। पृथ्वी में सर्वत्र ही आज कृष्ण जन्माष्टमी पालित हो रहा है। यद्यपि कृष्ण अजन्मा होकर के भी प्राकृत शिशु के भांति बालक के भांति माँ यशोदा की गर्भ से जन्म ले रहे हैं। अभी आप लोग की इस कथा प्रसंग में मैं ये बताना चाहता हूँ ये भगवान की जो नित्य धाम है गोलोक वृंदावन धाम है वह गोलोक नित्या वृंदावन धाम शाश्वत चिरंतर और आनंद धाम कहा गया जिसमें वेदांत आदि में कहा गया आनंद चिन्ह आनंदमय अभ्यासात आनंदमय अभ्यासात वह अपराकृत दिव्य धाम आनंद की नित्य मूर्तमान प्रकाश कहा जाता है। वहीं पर तनिक मात्र भी दुख की भी लेस नहीं है क्योंकि शास्त्र में कहा गया हरि निर्गुण साक्षात पुरुष प्रकृति परह स्वयं श्री हरि मायातीत कहा जाता है। जहां पर स्वयं भगवान विराजमान होते हैं वहां पर किसी प्रकार से जो है माया स्पर्श नहीं कर पाते। इसलिए कहता है हरि ही निर्गुण साक्षात पुरुष प्रकृत परे वह नित्य चिन्मय शाश्वत धाम मायातीत धाम कहा जाता है और वही मायातीत धाम स्वयं भगवान कैसे सुंदर लीला आदि करते रहते हैं। स्वयं भगवान वो लीला रस आस्वादन करते हैं और अपने परिकरों के जय लीला रस आस्वादन कराते हैं। तो यहां पर प्रश्न ये उठते हैं ये स्वयं भगवान वह नित्य परिकर नित्य धाम को छोड़ करके यह दुखालय धाम में क्यों आते हैं है? क्योंकि इस प्राकृत धाम में माया की धाम कहा जाता है माइक धाम जिसको कहा जाता है, है? इस माइक धाम में जीव माया के द्वारा ताड़ित होते हैं कष्ट भोग करते रहते हैं है? कृष्ण भूली सही जीव अनादि बहिर्मुख अतएव माया तरे दय संसारादि दुख कृष्ण के भूल जाने से अर्थात कृष्ण सेवा नहीं करने पर जीव इस संसार में माया के द्वारा ताड़ित हो रहे हैं माने माया उसके दंड दे रहे हैं। इसलिए ये माइक धाम के भी कहा जाता है जेल भी कारखाना जेल भी कहा जाता है कैद खाना जिसको कहा जाता है जैसे अपराधी को जेल में रखा जाता है
और उनके दंड भी दिया जाता है, है? जेल कोई आनंद व सुख के स्थान नहीं है, है? कैदी जिस प्रकार जेल में रहते हैं और जेलर उसके भी दंड भी देते हैं, इसलिए ये माइक धाम दुखल धाम कहा जाता है। तो यहां पर भी प्रश्न उठता है जे भगवान अपने नित्य शाश्वत चिरंतर धाम को छोड़ करके इस दुखालय धाम में क्यों आ रहे हैं और क्यों ये सब प्रकाश आदि करते जा रहे हैं। इसी संदर्भ में हमारे आचार्य पाद कहते हैं, अर्थात नित्य गोलोक वृंदावन धाम से इस जगत में आने के कुछ कारण हमारे आचार्य पाद वर्णन कर रहे हैं, ठीक है ना। इसके दो कारण बता रहे हैं। पहले कारण यह एक मुख्य कारण कहा गया, प्रिंसिपल रीजन, और दूसरी कहा जाता है गौण कारण, सेकेंडरी रीजन। अभी हम मुख्य कारण के बारे में हम थोड़ा प्रकाश डालते हैं। श्रीमद् भागवत में सुखदेव गोस्वामी पाद परीक्षित महाराज के एक श्लोक सुनाया, यह इस श्लोक जो है वास्तव रूप में कृष्ण के नित्य गोलोक वृंदावन धाम से इस जगत के आने की कारण बता रहे हैं, मुख्य कारण बता रहे हैं। वो श्लोक क्या है? अनुग्राय भक्तानं मानुषं देहमाश्रितं भजते तादृशः क्रीडा जासुत्वा तत्परो भवेत्। भगवान करुणामय है, संसार के जीवों की दुख देख करके भगवान के हृदय द्रवीभूत हो गए, इसलिए स्वयं भगवान बद्ध जीव की दुख आदि देख करके उनके प्रति करुणा परवश होकर के अपने नित्य गोलोक वृंदावन धाम से और अपने परिकरों के साथ इस माइक जगत में प्रकट होते हैं। क्यों ना ऐसे लीला आदि के वही दर्शन करें, श्रवण करें, है? और उससे क्या हो जाता है, वो उसमें अभिष्ट हो जाते हैं और उस भगवान की लीला कथा आदि श्रवण कीर्तन में अभिष्ट हो जाने पर जीवों की सारे दुख अपने आप नाश हो जाता है, नष्ट हो जाता है, है? और नष्ट हो जाने पर वो मुक्त होकर के भगवत धाम में चले जाते हैं। इसलिए कह रहे हैं ये अनुग्रह भक्तानां मानुषं देहमाश्रितम्, संग भगवान मनुष्य रूप धारण किया और मनुष्य आकार धारण करके और मनुष्य की भांति जीवों की भांति लीला आदि करते जा रहे हैं। जिस प्रकार इस संसार में बद्ध जीव मातृ गर्भ से जन्म लेते हैं, है? अर्थात बालक मातृगर्भ से जन्म लेने पर जैसे माता के कोख के साथ और उनके नाड़ी के जैसे जुग जुगत रहता है, इसके पश्चात नाड़ी छेदन आदि करके और अनेक प्रकार जो है संस्कार आदि किया जाता है, उसी प्रकार कृष्ण मां जसोदा के गर्भ से जन्म ले रहे हैं, जिसमें नाड़ी छेदन आदि भी दिखाया गया। और नाड़ी छेदन के पहले नंद महाराज ब्राह्मणों के बुला करके गो वत्स आदि दान करने लगे, आहूत ब्राह्मणम, ब्राह्मणों के बुला करके नंद महाराज ने किया कि ब्राह्मणों को गाय आदि दान करने लगे और ब्राह्मणों के द्वारा स्वस्ति वाचन आदि करके प्यूरिफिकेशन भी किया, ये समस्त वर्णन है, है? और कृष्ण भी साधारण बालक के भांति लीला आदि भी करने लगे, है? ऐसे कथा के कोई श्रवण करे उसके समस्त पाप अपने आप नष्ट हो जाता है, है? इसलिए सुखदेव गोस्वामी पाद भी एक श्लोक भी कहा, ये भगवान कैसे मधुर लीला को कौन सुनना नहीं चाहते हैं, एकमात्र निष्ठुर पशुघाती जिसके हृदय पशुओं के हनन करते करते मारते मारते हृदय जैसे कठोर हो जाता है
वो कठोर हृदय वाले व्यक्ति भगवान की ऐसी मधुर कथा को श्रवण करना नहीं चाहते हैं, और बाकी सभी भगवान की कथा सुनना चाहते हैं। इसलिए सेइंग दिस वर्स क्या बोले, नेब्रे तत्तर सही उपगीयमानात् भवो सदा स्तोत्र मन ओ विरामात् कवोत्तम श्लोक गुणानुवादात् पुमान विराजेत बिना पशुघ्नात्। श्रीमद् भागवतम प्रमाण दे रहे हैं इस श्लोक के द्वारा है। अद्वैतवादी जो लोग ब्रह्म में लीन होना चाहते हैं, ऐसे अद्वैतवादी भी कृष्ण के मधुर ऐसे लीला कथा श्रवण करे वो ब्रह्म लीन होने के इच्छा को परित्याग कर देते हैं। बोले कृष्ण कथा में इतने रस और आकर्षक है, है? और यह भी नहीं है, इस संसार में जो लोग आध्यात्मिक आदिदैविक और आदि भौतिक त्रिताप जल के द्वारा झुलस रहे दग्धीभूत हो रहे हैं, यदि वो लोग कृष्ण कथा श्रवण करे उनके समस्त त्रिताप जला अपने आप नाश हो जाता है, भूल जाते हैं है। बोले कृष्ण कथा में इतने आकर्षक है, आकर्षक है, है? इसलिए कह रहे है भगवान अनुग्रह करके कृपा करके है इस जगत में प्रकट होते हैं। यहाँ पर इस श्लोक में जो है अनुग्रह शब्द के अनुग्रहाय किसके अनुग्रह करते हैं, भक्त को, और अनुग्रह के विपरीत शब्द होता है निग्रह है। किसको निग्रह करते हैं, जो अभक्त जो है असुर, असुर प्रकार के लोग, असुर प्रकार के लोग होता है वो दुष्ट दुराचारी है, जिससे स्वयं भगवान गीता में कहते हैं है? क्या कहते हैं, परित्राण साधुना विनाशाय च दुष्कृतम धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि जुगे जुगे है? परित्राण साधुना विनाशाय च दुष्कृतम धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि जुगे जुगे है, युग युग में मैं साधुओं के रक्षा करने के लिए और असाधुओं की दंड देने के लिए मैं आता रहता हूँ। पवित्र साधुना विनाशाय च दुष्कृतम धर्म संस्थापनार्थाय, असुर लोग वर्णाश्रम धर्म के विकृत कर देते हैं, विकृत समझते हो माने नष्ट कर देते हैं है? डिस्ट्रॉय कर देते हैं। इसलिए भगवान कहते हैं मैं पुनः वर्णाश्रम धर्म के स्थापित करने के लिए फिर आ जाता हूं। परित्राण साधुना विनाशाय च दुष्कृतम धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि जुगे जुगे है। जदा जदा ही धर्मश्च ग्लानिर्भवति भारत अभुत्थानार्थ धर्मश्च तदात्मनं सृजाम्यहम् है। जब जब अधर्मी लोग है, अधर्मी लोग धर्म के विनाश करते नष्ट करते रहते हैं है, तब मैं ही इस जगत में प्रकट हो जाता हूं है। रावण कुंभकर्ण कालजवन जरासंध दुर्योधन दुशासन ये सब अधर्मी है, दुष्ट दुराचारी है, ऐसे दुष्ट दुराचारी के दंड देने के लिए मैं युग युग में ही प्रकट होता रहता हूं है। अथवा दूसरी कहते हैं जो साधक अनेक समय तक भगवान के भजन कर रहे हैं, भगवान के दर्शन के लिए उत्कंठित हो रहे हैं, ऐसे भगवान के दर्शन उत्कंठित भक्त के दर्शन देने के लिए स्वयं भगवान भी प्रकट होते हैं है? किंतु साधु के दुख क्या है, कहते हैं भगवत विरह है, भगवत विरह हो जाते हैं उनके, ये कब भगवान मुझे दर्शन देंगे
है अजात वक्ष मतरंग खगा स्तन्नं यथावसरता खुदार्ता प्रियं प्रेम विशतं विषन्न मनोरविंदाक्ष दृदीक्षते त्वाम है वित्रासुर। ये श्लोक यह श्लोक के जो है स्तुति करते जा रहे हैं बता रहे हैं है ऐसे उत्कंठित होते रहते हैं जो शुद्ध भक्त भगवान के दर्शन के लिए उत्कंठित होते हैं कि भगवान मेरा दर्शन कब होगा है। इसलिए संग भगवान नित्य गोलोक वृंदावन धाम से इस जगत में प्रकट होते हैं है। और विशेष करके हमारे चैतन्य चरितामृत में कृष्णदास कविराज भी वर्णन करते हैं वैकुंठादि नहीं जे सब लीला रो प्रचार से सब लीला जहाते मोर है चमत्कार। कृष्णदास कविराज गोस्वामी बता रहे हैं स्वयं कृष्ण कह रहे हैं नित्य गोलोक वृंदावन में जो लीलाएं हैं मैं जो लीला रस आस्वादन करता हूँ व कराता हूँ वो वैकुंठ अयोध्या द्वारका मथुरा में भी नहीं है। पृथ्वी लोक तो दूर की बात छोड़ दीजिए वैकुंठ भी वो लीला नहीं है, है? बोले कौन सा लीला वैकुंठ में नहीं है अयोध्या में द्वारका मथुरा में नहीं है केवल मात्र गोलोक वृंदावन में है। उसी संदर्भ में हमारे आचार्य पाद कहते हैं ब्रज पारुकी रस माधुर्य वो वैकुंठ अयोध्या द्वारका में नहीं है, है? कृष्ण की राशला एकमात्र जो है ब्रज में है ब्रज बिना नहीं अन्यतर स्थिति है। एकमात्र ब्रज में ही वृंदावन श्याम सुंदर गोपियों के साथ रास विलास करते हैं है। द्वारका में कृष्ण 16108 महिषियां थी वहीं पर रास भी नहीं कर नहीं पाए रास संभव नहीं हुआ ना कर पाएंगे क्यों वहीं पर महिषियों के हृदय में सौकिया भाव है अर्थात पति पत्नी ये संबंध है जहां पर पति पत्नी संबंध है वहीं पर प्रेम क्या हो जाता है संकुचित हो जाता है श्रंक हो जाता है ऐश्वर्य बुद्धि रह जाता है, है? वह पर संभव नहीं है। अभी प्रेम भी ऐसे भी कहा गया द्वारका में जो प्रेम उसके उस प्रेम के कहा जाता है समंजसारुति कहा जाता है, है? मथुरा में कुब्जा के हृदय में जो प्रेम उसके कहा जाता है, है? साधारणी रति कहा जाता है और द्वारका में महिषी आदि के हृदय में कृष्ण को जो प्रेम उसके कहा जाता है समंजसारुति व समंजसा प्रेम कहा जाता है और गोपियों के हृदय में जो प्रेम उसके कहा जाता है समर्थारुति प्रेम कहा जाता है जिस प्रेम के द्वारा गोपियां कृष्ण के वशीभूत कर लेते हैं है? और समंजसारुति प्रेम के द्वारा क्या होते हैं उनके प्रेम भाग बंटवार हो जाता है, है? भाग बंटवार हो जाता है डिवाइडेड हो जाता है जहां पर पति पत्नी संबंध है पहले एक दूसरे तो कबूतर के भांति प्रेम रहता है, है? कबूतर समझते नहीं कबूतर और कबूतरी पिजन ही पिजन एंड सी पिजन कबूतर कभी तो कबूतरी एक साथ में रहते हैं है? चोच में चोच लगा करके आलिंगन चुम्बन आदि करते रहते हैं प्रेम की महिमा बहुत दिखाते रहते हैं है? कबूतर उड़ करके चले जाते हैं दूसरी जगह बैठते हैं कबूतरी भी उसके पीछे जाकर के बैठ जाते हैं और फिर चोच में चोच लगा करके आलिंगन चुम्बन आदि करते रहते हैं किंतु देखो जब दो चार बाल बच्चा हो जाता है तब वो नहीं रहता है प्रेम क्या हो जाता है, है? जो पति के प्रति जो प्रेम था वो प्रेम भाग बंटवार हो जाता है कहाँ चला जाता है आप बताओ पुत्र कन्या की तरफ चले जाते हैं भाग बंटवार हो जाता है वो क्यों स्वाभाविक होता है, है? प्रेम भाग बंटवार हो जाता है, है? किंतु गोपियों की जो प्रेम समर्थारति प्रेम कहा जाता है क्यों गोपियों के तो एक पुत्र कन्या तो है ही नहीं
अथवा उनकी जो पति आदि जो कहा जाता है, विवाहिता जो कहा जाता है, वो केवल नाम मात्र था, जो मैंने केवल परकीय रस आच्छादन कराने के लिए कोई गोपियों के साथ विवाह आदि करा दिया। वो भी हमारे जीव गोस्वामी पाद कहते हैं गोपियों के साथ गोपों के जो विवाह वो केवल एकमात्र सापनिक कहा गया। सापनिक बने सपन में, जैसे सपन में उनके माता पिता ने देखा, सपन में क्या देखा, ये उनकी बेटी की जो है और एक गोप के साथ शादी हुई, इसलिए कहते सापनिक कहा जाता है। यह अयोध्य भी कहो यदि नहीं, गोपियों के साथ गोपों के साथ विवाह भी तो दिखाया गया। विवाह दिखाने पर भी जोग मैंने ऐसे एक विधि रचाया, वह गोप लोग कभी अपने पत्नी के साथ मिलन तो बहुत दूर की बात है, उनकी है बिस्तारा में भी बैठने की भी साहस नहीं पाया, बार जोग मैं उसके बैठने नहीं दिया है। जोग माया ऐसे एक लीला रचा, ये वह सब तो गोपियों के साथ गोपों की परसों तो बहुत दूर की बात है, उनकी शयन कक्ष में प्रवेश करने भी नहीं दिया, ना तो तल पे, तल पे माने बिस्तरा बिछाने बेड है। वह गोप कभी अपने पत्नी के जो है बिस्तरा पर बेड पर कभी भी बैठने तक भी प्रयास भी नहीं किया, ना मुझे करने दिया। क्यों? ना जोग मैंने किया कि उनकी पोतियों के मन में ऐसे सदा सर व्यस्त रखते थे काम में, सुबह से लेकर के शाम, शाम से लेकर सुबह तक काम में लगा रखते थे, केवल एक अभिमान करा देते थे। क्या अभिमान? मेरा ये पत्नी है, अथवा गोपियां सोचती थी पति है। किंतु गोपियों भी उनके भी मन में भी ये भी नहीं था ये पति है कि नहीं, वो विवाहिता की अविवाहिता, ये भी उनकी भी चिंतन करने की भी समय नहीं था, अवकाश नहीं था है। गोपियों की मन में ये भी अवकाश नहीं था ये मैं विवाहिता की अविवाहिता है, चिंतन नहीं करते, क्योंकि सदा सर्वदा कृष्ण कथा कृष्ण सेवा में रहते हैं। इसलिए कहने की ये तात्पर्य है कि वैकुंठ अयोध्या द्वारका में और मथुरा में ये ब्रज पारकीय भाव नहीं है, है। इसलिए कृष्णदास कविराज लिख रहे हैं वैकुंठ दे नहीं जे जे लीला रो प्रचार से लीला करीते जाते मोर है चमत्कार है। आई डू मैं वो समस्त लीला मैं करूँगा जिससे देख करके सभी लोग आनंद रस में डूब जाए। मो विषय गोपीगणे रूपवती भावे जोग माया करिवे आपन प्रभावे। पुनः कृष्ण कह रहे हैं ये गोपियां जो मेरे प्रति कौन सा भाव रखेंगे? उपपत्त भाव है। सिलो सुखदेव गोस्वामी पाद तो एक शब्द कहते हैं जार भावान्वित कहते हैं, जार भाव भी वहीं पर शब्द प्रयोग कर दिया है, माने अत्यंत घृण्य शब्द जार शब्द कहा जाता है, है जार भाव कहा गया है। क्यों? ये कृष्ण के प्रति गोपियों की ऐसे एक अपरागित तो दिव्य प्रेम जो है न भूतो न भविष्यते है, और वही लीला आदि के द्वारा है कृष्ण प्रेम रस आस्वादन करते हैं और आस्वादन कराते हैं। इसी कथा जो अत्यंत आनंददायक होता है, जड़ जगत में संभव तो है ही नहीं, स्वर्गलोक में भी संभव नहीं है, वैकुंठ भी नहीं है, अयोध्या द्वारका मथुरा गोलोक वृंदावन में संभव नहीं है। इसलिए यहां पर कह रहे हैं गोलोक में भी नहीं है, है? यदि सूक्ष्माति सूक्ष्म देखे
ये जारभाव जो कथा जो मैंने बताया वो भी गोलोक भी नहीं है, वृंदावन केवल एकमात्र वृंदावन में है। कि यदि कहो गोलोक और वृंदावन में क्या अंतर है, बोले कहा जाता है गोलोक कहा जाता है वृंदावन की दीवार माना जाता है, वाल चारी तरफ परिका, जैसे घर की बाहर जो दीवार घेरा दीवार दिया जाता है, वाल चारी तरफ दिया जाता है, उसी प्रकार गोलोक कहा जाता है वृंदावन की चारी तरफ दीवार माना जाता है, और वही दीवार की अंदर है जिसको कहा जाता है कमल की कर्णिका कहा जाता है, है वो वृंदावन की ऐसे दिव्य भूमि है, है जैसे प्रस्फुटित कमल की है अंतर कोष जिसको कहा जाता है वह वृंदावन धाम है। इस संदर्भ में आचार्य पाद भी वर्णन करते हैं कहीं कहीं जो है गोलोक में परकियत्तर रहने पर भी किंतु स्वकियत्त ही एक गंध रहता है, वो क्या है ना वहीं पर राधा कृष्ण की विवाह नहीं दिखे, राधा कृष्ण की विरह नहीं दिखाया गया, केवल मिलन रस दिखाया गया है, और विवाह भी नहीं दिखाया गया, राधा जी की विवाह नहीं दिखाया गया है, किंतु वृंदावन की लीला विशेष क्या है, वहां पर राधा आदि गोपियों की विवाह आदि दिखाया गया, किसके साथ, दूसरी गोपियों के साथ विवाह आदि दिखाया, और वह समस्त राधा आदि गोपियां कृष्ण के साथ जो है अत्यंत है छुप करके है मिलन आदि दिखाया गया, क्योंकि यह परकिया रस में चार वस्तु रहता है, चार वस्तु क्या क्या है, प्रच्छन्न कामुकता रहता है, दूसरी है दुर्लभता, दुर्लभता क्या है, कभू मिले कभू ना मिले दई मेरे घटन, कभी कभी मिल जाते हैं और कभी कभी नहीं मिलते हैं, कभी कृष्ण के साथ मिलन होता है कभी नहीं मिलता है, इसलिए दुर्लभता कहा गया, प्रच्छन्न कामुकता, दुर्लभता, निवारणता और बम्मता। निवारणता क्या है, अपने सास ससुर के द्वारा बाधाएं आ जाते हैं, जैसे कृष्ण ने बंसी बजाई और गोपियां दौड़ पड़ी, कुछ गोपियां ने किया कि जब दौड़ने लगी तो उनकी पति अथवा उनके भाई लोग ससुर लोग सास आदि उनको रोक दिया था, है ऐसे निवारण हो जाता है, है और बाम्यता, ये बाम्यता जो है ये परकिया रस की एक विशेष अमोघ अस्त्र माना जाता है, सक्य में बाम्यता कोई विशेष वैशिष्ट नहीं रहा है, नहीं वैशिष्ट नहीं है, है सकिया में बाम्यता की कोई विशेष माधुर्यता प्रकाश नहीं होते है, पत्नी कभी पति के ऊपर रुड़ जाए और पति भी रुड़ जाए तो पति पिटाई करके पत्नी को घर से निकाल देते है, मान क्या हो जाता है, गुमान हो जाता है, मान क्या होता है, वो गुमान हो जाता है, क्योंकि विवाहित तो होने के नाते पत्नी जो है पति के ऊपर वो समर्पित होता है, उनके ऊपर डिपेंड करना पड़ता है उसको, भारतीय सभ्यता संस्कृति के अनुसार है पत्नी जो है पति के है वो निर्भर करता रहता है, स्वतंत्र नहीं रह सकती वो, है पति की प्राधान्य आ जाता है, पति जो कहेगा पत्नी को उसका ही मानना पड़ेगा, हाँ आ समझे, पति को वही पत्नी को वही मानना ही पड़ेगा, चलो आज हम उधर जाते हैं,
है, पति यदि कहे आज हम उधार चलते हैं, पत्नी को क्या करना पड़ता है? पति के पीछे पीछे चलना पड़ता है, है? क्योंकि वैवाहिक धर्म है, है? और विवाह के समय पति भी कसम करके खाए है। क्या कसम खाया? ये जब तक मैं जीवित रहूंगा तुमको मैं क्या करूंगा, भरण पोषण करूंगा, है? तुम्हारे कपड़ा से लेकर के खाना पीना जो कुछ भी है सब मैं दूंगा, है? आज नहीं। और उसमें पत्नी के भी क्या करना पड़ता है? टेक भाव लेना पड़ता है। क्या लेना पड़ता है? एक पति व्रतधारी, एक पति, एक पति छोड़ करके और दूसरे के पति नहीं, हाँ, ये भी हो जाता है। विवाह वैवाहिक धर्म कोई साधारण नहीं है, है? पति के भी जिस प्रकार धर्म होता है पत्नी की भी उसी प्रकार धर्म होता है, है? जिस प्रकार रामचंद्र ने दिखाया, एक सीता छोड़ करके दूसरी पत्नी को शिकार नहीं किया, और सीता देवी भी रामचंद्र के छोड़ करके किसी के भी शिकार नहीं किया, है? इसके कहते हैं वैवाहिक धर्म, है? वैदिक वैवाहिक धर्म, विवाह धर्म क्या है? है नॉट प्लेइंग गेम्स, है? एक ही पति के साथ और एक ही पत्नी के साथ एकनिष्ठ होकर रहना पड़ता है, है? यही तो दिखाया गया है, हाँ, जिस कथा में कह रहा था, है? ये तो सर्वत्र प्रचार है, ये भौम जगत में भी है, है? प्रतिव्रता नारी जिसको कहा जाता है, प्रतिव्रता शिरोमणि, है? ब्रह्माणी, शिवानी, इंद्राणी, ये समस्त क्या है? प्रतिव्रता रमणी कहा जाता है, इनके नाम आ जाते हैं। अरुंधति है, अरुंधति के नाम है, अनुसुआ के नाम आ जाता है, है? प्रतिव्रता नारी के बारे में आ जाता है, है? ये समस्त विचार दिखाए गए। और परकिया में गोपियों के साथ कृष्ण की क्या है? परकियत तो होने के नाते विवाह तो हुई नहीं है, और विवाह बंधन नहीं है, है? विवाह बंधन नहीं होने के नाते केवल एकमात्र सच्चा निर्मल प्रेम के द्वारा गोविंद के जो है वशीभूत करके रखते हैं। वहीं पर बम्मता एक विशेष दिखाया गया है, गोपियों के हृदय में जो बम्मता जो है वो प्रेम की एक विशेष अमोघ अस्त्र कहा गया, जिस बम्मता के द्वारा गोविंद के जो है वशीभूत करके रखे हैं। आज इसलिए सौकिया अपेक्षा परकियत्व की एक विशेष माधुर्यत दिखाया गया है। जड़ जगत में संभव नहीं है, जड़ जगत में यदि पति के पता चल जाए ये पत्नी और दूसरे कोई पुरुष के प्रति है प्रेम रखते हैं, छुप करके मिलते हैं, तो पति क्या करेंगे? गला काट देंगे। और पत्नी के भी पता चल जाए ये हमारे पति दूसरे कोई पुरुष स्त्रियों के साथ संबंध रखते हैं, तो पत्नी भी है पति के भी छोड़ देंगे, है? क्यों? ये जड़ जगत की ये विधि है, नियम के पालना पड़ता है, है? किंतु ब्रज में गोपियों के साथ क्या है? कृष्ण के साथ ये पारक्यत्व दिखा रहे हैं, है? बोले सौक्य और परक्यत्व में और एक विशेष वैशिष्ट भी दिखाते हैं। सौक्य में क्या होता है? पति पत्नी संबंध में है दो एक दूसरे के दोष देखना हो जाता है, कि अधिक निकट रहने पर एक दूसरे के दोष देखना शुरू कर देता है। अच्छा क्या दोष है मैं बता देता हूं,
पति पत्नी एक घर में सोते हैं, है? तो सोने से क्या होता है, कोई खर्राटा लेते हैं तो पत्नी के अच्छा नहीं लगता है, है? बड़े जा दूसरे घर में जाकर सो जा। अच्छा ये दोष होता है कि नहीं होता है, है? दोष हो जाता है क्योंकि अति घनिष्ठ संबंध होने पर एक दूसरे के प्रति क्या देखता देखना पड़ता है, समझ में आ रहे? दोष देखना पड़ता है, दोष देखना पड़ता रहता है। और हर समय ये बोलते ये तुम्हारा दोष है, पत्नी कहते तेरे दोष है, पत्नी कहते तुम्हारा दोष है, है? एक दूसरे के ऊपर कंप्लेन करते रहते हैं। किंतु गोपियों के साथ कृष्ण के परक्यत्व होने के परक्यत्व में क्या होता है, दोष दिखाई नहीं पड़ता रहता है, केवल गुण गुण ही दिखाई पड़ता रहता है, है? परक्यत्व में विशेष वैशिष्ट के एक दूसरे के तो दोष दिखाई नहीं पड़ते, केवल गुण ही दिखाई पड़ता है, क्योंकि मिलन इतने बहुत समय तक नहीं होता है, है? इसलिए कोई एक दूसरे के दोस्त देखने के समय ही नहीं होता है, और एक दूसरे के समय देखे तो प्रेम टूट जाता है, है? एक तो प्रेम देख, एक तो दोस्त दिखाई नहीं पड़ता है, केवल गुनगुन ही है, है? परकेत में क्या होता है, केवल गुण दिखाई पड़ता रहता है, दोस्त दिखाई नहीं पड़ता रहता है। और दूसरी बात, अपराकृत चित जगत में राधा आदि गोपियों में कोई दोस्त है ही नहीं, इसलिए ये समस्त विचार करना निरर्थक कहा गया है, क्योंकि गोपियों के हृदय में किसी प्रकार दोष है ही नहीं, तो कृष्ण कहां से देखें, है? किंतु यदि कहे कृष्ण के दोष दिखाई पड़ता रहता है, कृष्ण के दोष क्या है, कृष्ण रसिक होने के नाते कभी कभी प्रेम की माधुर्य की बढ़ाने के लिए कभी कभी कृष्ण चंद्रावली आदि के गोपियों की पास चले जाते हैं, है? तब उस समय राधा आदि गोपियों की हृदय में मान हो जाता है, और वो भी मान क्या करते हैं, आनंद वर्धक कहा जाता है, आनंद बढ़ाते रहते हैं, है? इसलिए ये समस्त विचार दिखा रहे हैं सक्या और परक्या, है? ये परक्या भाव वैकुंठ अयोध्या द्वारका मथुरा में भी है, यहां तक भी कहा जाता है गोलोक में भी पूर्णता प्रकाश नहीं है, केवल एकमात्र वृंदावन में और वह समस्त गोपियों के हृदय में विराजमान है, है? वही परकीय प्रेम के द्वारा कृष्ण के ही बंध लेते हैं, इसलिए हमारे कृष्णदास कविराज कहते हैं अते मधुरास कहिए कहितार नाम सकिया परकिया रूपे द्विविध संस्थान परकिया भावे अति रसेर उल्लास ब्रज बिना यार अन्यत्र नहीं बास चैतन्य चरितामृतम है। ब्रजवधु गणेर ए भाव निरवधि तार मध्य राधिकार भाविर अवधि ह्लादनी सार प्रेम प्रेमेर सार भाव भावेर पराकाष्ठा नाम महाभाव महाभाव स्वरूपिणी राधा ठाकुरानी सर्वगुणखनि कृष्ण कांता शिरोमणि है। ये समस्त विचार दिखाया, मेरे कहीं की तात्पर्य है कृष्ण नित्य अपराकृत गोलोक वृंदावन धाम से अपने परिकरों के साथ धाम के साथ इस जगत में प्रकट होने के ये विशेष कारण दिखा रहे हैं। ये विशेष करके परक्या जो रस जो है वैकुंठ अयोध्या द्वारका मथुरा में नहीं है, है? ये समस्त भाव के जगत में प्रकट करा रहे हैं, और विशेष करके राधा जी के प्रेम महात्मा जो है कृष्ण प्रकाश कराया रस आदि केवल रास आदि के द्वारा है, रास आदि के द्वारा कृष्ण प्रचार किया ये राधा प्रेम साध शिरोमणि, राधा जी के प्रेम जो है वो सर्वश्रेष्ठ कहा गया है, जिससे हमारे गीत गोविंद ग्रंथ में श्री जयदेव गोस्वामी पाद वर्णन किया, सैकड़ों गोपियां है
केवल श्रीमती राधिका मान करके रास छोड़कर चले गए। अकेला बेहने राधा भांगी लो ये रास, केवल एकमात्र सीधी श्रीमती राधिका मान करके छोड़कर चले गए, रास छोड़कर चले गए। और उससे कृष्ण साक्षात समस्त गोपियों के सामने है राधा जी के खोजने के लिए पीछे पीछे दौड़ने लगे। श्रीमद् भागवत में जो रास वर्णन किया गया जिसको कहा जाता है शारदीय रास, उस शारदीय रास में कृष्ण राधा जी की मान मनाने के लिए है और छुप करके राधा जी के चोरी करके ले गए। किंतु बासंतिक रास में स्वयं राधा जी मान करके जब छोड़ करके चलेगी, रात छोड़ कर चलेगी और सब समस्त गोपियों के सामने कृष्ण है राधा जी की अन्य संजाने खोजने के लिए दौड़ रहे हैं। तो इसके द्वारा प्रमाण दिखा रहे हैं राधा प्रेम श्रेष्ठ, राधा प्रेम शब्द शिरोमणि। तो ये समस्त जो है लीला आदि संग भगवान दिखाती जाते है। दूसरी गौण कारण में हम आ जाते हैं है? मुख्य कारण तो मैंने बताया, अभी सेकेंडरी रीजन कारण क्या है बता रहे हैं। एक तो है भूभार हरण के लिए है, भू माने पृथ्वी, पृथ्वी पापियों के द्वारा पाप से इतने जर्जरित हो गया, पाप सहन कर नहीं पा रहे पृथ्वी देवी है, इसलिए पृथ्वी देवी गो रूप धारण करके, गाय के रूप धारण करके देवता स्वर्गलोक में आकर के देवताओं के बोले मुझे रक्षा करो, ये असुर लोग पाप करके मेरा चित्त के इतने दूषित कर दिया, मैं धारण कर नहीं पा रहा। देवता लोग कहने लगे हम लोग नहीं कर सकते, आपकी सहायता नहीं कर सकते। तब देवता लोग ने किया कि ब्रह्मा जी के पास सत्यलोक में जाकर ब्रह्मा जी के निकट जाकर के प्रार्थना की है, और ब्रह्मा जी भी देखा मेरे द्वारा भी संभव नहीं है ऐसे पापियों की है वध करना। इसलिए ब्रह्मा जी ने किया कि समस्त देवताओं के साथ और पृथ्वी देवी के साथ खीर समुद्र के निकट जाकर के स्तुति आदि करने लगे, जहां पर स्वयं भगवान विष्णु क्षीर समुद्र में जोग निद्रा में विराजमान थे, और ब्रह्मा जी के स्तुति आदि के बाद स्वयं भगवान विष्णु जोग माया से उठे और ब्रह्मा आदि देवता के प्रार्थना श्रवण किया, और सुन करके उस समय भगवान विष्णु ने किया कि अपने मस्तक से सिरदेश से दो बाल को उखाड़ा, एक काले बाल और एक सफेद बाल। काले बाल के तात्पर्य कृष्ण और सफेद बाल के तात्पर्य है बलराम, अर्थात भगवान विष्णु कहने लगे हे ब्रह्मादि देवता लोग सुनो, मेरे जो प्रभु वैनंदन कृष्ण एंड एवं उनकी भाई बलदेव अति सत्तर प्रभु लोग में प्रकट होंगे है, और हो करके समस्त असुरों के मार डालेंगे, इतना ही बोले बस। इसलिए कहता है भूभार हरण के लिए संग भगवान कृष्ण वृंदन श्यामचंद्र जगत में लीला प्रकट किया। और दूसरी भी कहा जाता है युग युग में विशेष करके दापर युग की त्रेता युग की कथा की विशेष दिखा गया, भगवान रामचंद्र की लीला त्रेता युग में है, जब भगवान रामचंद्र है जनकपुरी में प्रवेश किया सीता विवाह के समय, भगवान रामचंद्र के ऐसे सुंदर कमनीय रूप दर्शन करके जनकपुरी के जितने महिलाएं थी कन्याएं थी स्त्रियां थी सब मोहित हो गए, और रामचंद्र के पति के रूप में प्राप्ति करने के लिए मन ही मन विचार करने लगे। तब सर्ववंश कल्पतरु भगवान रामचंद्र भी कह दिया
हे जनकपुर स्त्रियां महिलाएं हैं कन्याएं, इस लीला में रामलीला में मैं केवल एक पत्नी व्रतधारी, मैं केवल मात्र सीता के छोड़कर के दूसरे के विवाह नहीं करता है। इसको कहा जाता है एक पत्नी व्रतधारी है। I took vow only except one consort सीता है। सीता छोड़कर के किसी के मैं विवाह नहीं करते, किंतु हे जनकपुरी है मिथिलाएं कन्याएं, आप लोग की मन की इच्छा मैं जान लिया। मैं आप लोग के निकट यही बताता हूं है, मैं जब दापर युग में कृष्ण होकर के मैं प्रकट हूं और उस समय आप लोग सब है ब्रज में गोप कन्या के रूप में जन्म लोगे और उस समय मैं आप लोग के सारे वांछा को मैं इच्छा को मैं पूरा करूंगा है। ये बहुत सुंदर लीला है। यह तो भी भगवान रामचंद्र वनवास के समय दंडकारण्य में जब पहुंचे, उस समय दंडकारण्य में रहने वाले मुनि लोग 10,000 साल तक कठोर वैराग्य तपस्या आदि और गोपाल मंत्र जप कर रहे थे है, गोपाल मंत्र जप कर रहे थे और जो गोपाल मंत्र जप करते करते मुनि ऋषि के सिद्ध स्वरूप की अनुभूति हुई है और उस समय भगवान रामचंद्र के दर्शन करके वह सब मुनि लोग रामचंद्र के पति के रूप प्राप्ति करने के लिए प्रति रूप में प्राप्ति करने के लिए दौड़ने लगे। तब उस समय भगवान रामचंद्र भी कहा हे ऋषि लोग, इस लीला में रामलीला में आप लोग मैं पत्नी के रूप में शिकार नहीं कर पाते, किंतु मेरे जोगमा की कृपा से आप लोग ब्रज में गोपी शरीर प्राप्त करोगे और मैं दापर युग में आप लोग के सारे मनोवांछा पूरा करूंगा। इसलिए कहता है वो समस्त जो है कहा जाता है रास में जो गोपियां थी, कुछ गोपियां जो कहा जाता है क्या श्रुतिचरी मुनिचरी ऋषिचरी ये सब नाम आ जाता है, है। दूसरी बात है देखो बहुत सुंदर रामलीला जो है करुणांतक लीला कहा गया, वेरी पैथेटिक। रामचंद्र की लीला इतने सुंदर और करुण कहा जाता है, वेरी पैथेटिक। पाषाण हृदय वाले भी द्रवीभूत हो जाता है। रामचंद्र की लीला कोई श्रवण करे उनके हृदय द्रवीभूत हो जाए है। तो भगवान रामचंद्र रावण वध के बाद सीता जी के लेकर के अयोध्या में पहुंचे, फिर अयोध्यावासी लोग सीता देवी के ऊपर कुछ उंगली उठाया है और स्वयं भगवान रामचंद्र लोकरंजन प्रचार प्रजा प्रजारंजन होने के नाते सीता देवी के वनवास दे दिया। उस समय सीता देवी गर्भवती थी और फिर सीता जी के गर्भ से दो जमत संतान प्रकट हुई जिसे कहा जाता है लव और कुश। और सीता देवी वाल्मीकि ऋषि के आश्रम में रहने लगे, अपने छोटे छोटे नुन्ने मुन्ने दोनों बालक के जो है पालन पोषण आदि करने लगे। यह बहुत करुणांतक कहा गया, वेरी पैथेटिक है। और इधर भगवान रामचंद्र एक सन्यासी के भांति अयोध्या में भी रहने लगे। जिस प्रकार सीता देवी वाल्मीकि ऋषि के आश्रम में एक मानो की सन्यासिनी के भांति त्याग वैराग्य के साथ रहने लगी, ठीक उसी प्रकार भगवान रामचंद्र अयोध्या में राजा होते हुए पर भी एक सन्यासी के भांति रहने लगे है। इसके पश्चात भगवान रामचंद्र विचार करने लगे अश्वमेध यज्ञ करना है, इसलिए उन्होंने अश्वमेध यज्ञ के लिए यज्ञ के जो है घोड़े के जो है छोड़ दिया और उस घोड़ा जो है जहां पर शिक्षा विचरण करने लगे उसमें लिखा था इस घोड़े के कोई भी पकड़ लिया पर रोक लिया है रामचंद्र के
सेनाओं के साथ उनके युद्ध करना पड़ेगा है। और ठीक उसी समय लव कुश है और रामचंद्र के अस्त्र के घोड़े घोड़ा को क्या कर दिया, पकड़ दिया है। शत्रुघ्न करने लगा, ये खेलने के थोड़ी बात है, घोड़ा थोड़ी है, खिलौना थोड़ी है। तो उस समय लव कुश ने कहा नहीं है, हम इसको पकड़े हैं, इसको छुड़ा करके ले जाओ। देखो वाल्मीकि ऋषि के द्वारा शिक्षित लव कुश ऐसे धनुर्विद्या में पारंगत थे, लक्ष्मण के भी एक क्या बोले लव कुश के भी एक शत्रुघ्न के भी और रामचंद्र के चतुरंग सेना के भी परास्त कर दिया। फिर लक्ष्मण भरत भी आए, उन लोग भी परास्त कर दिया। अंत में भगवान रामचंद्र भी आए है और उनके ऐसे पराक्रम के देख करके रामचंद्र भी आश्चर्य हो गया है। फिर उस समय भी एक प्रश्न भी पूछा था लक्ष्मण ने, तुम्हें अपने माता पिता के परिचय दो। तो लव कुश ने क्या कहा, क्या लक्ष्मण के कहा, क्या आप शास्त्र पढ़े नहीं है? शास्त्र में लिखा है जो ब्रह्मचारी होते हैं उनकी कभी माता पिता के परिचय नहीं दिया जाता है, ना पूछा जाता है। जो ब्रह्मचारी होते हैं उस ब्रह्मचारी के माता पिता के परिचय नहीं दिया जाता है, क्या पूछा जाता है, उनके गुरु के ही परिचय पूछा जाता है। उन्होंने कहा हमारे गुरु लव क्या बोले वाल्मीकि ऋषि, इतना ही बस परिचय है। फिर उनके साथ युद्ध हुई, घनाघोर युद्ध हुई और वो युद्ध में रामचंद्र के चतुरंगी सेना और सभियों की जो है परास्त कर दिया। फिर रामचंद्र जब आए, रामचंद्र देख करके आश्चर्य हो गए। फिर इसके बाद जो है बहुत लंबी कथाएं हैं। फिर रामचंद्र वाल्मीकि ऋषि वहाँ पर पधारे और वाल्मीकि ऋषि लव कुश के बोले इस घोड़े को रामचंद्र के दे दो, छोड़ दो, दे दो। फिर रामचंद्र जग्गस्थली में घोड़े के लेकर के आए है और फिर वहीं पर लव कुश के भी बुलाया गया और लव कुश रामचंद्र के बाल लीला से लेकर के अभी तक सारे लव के इतने सुस्वर से कीर्तन करने लगे, देख करके उस सभा में सभी लोग रोने लगे है इतने सुन। और इसके पश्चात लव कुश जब लौटे माने वाल्मीकि आश्रम में पहुंचे तो सीता देवी के निकट लव कुश कहने लगे, माँ आज वो राजा के जग्गस्थल में एक सुंदर मूर्ति का हम दर्शन किया। बोले कौन सा मूर्ति? बोले आप जैसे हैं उस मूर्ति को देखा, अर्थात भगवान रामचंद्र जब यज्ञ करने के लिए बैठे तब वशिष्ठ ऋषि ने कहा आप यज्ञ कर नहीं सकते, क्यों? आपके पास कोई पत्नी नहीं है, पूर्णाहुति के समय पति पत्नी की जरूरत होता है, पत्नी की जरूरत होता है, है पत्नी और कोई समय जा कुछ भी करे, किंतु यज्ञ के समय क्या जरूरत होता है, पति के एक पत्नी की जरूरत होता है। तो वशिष्ठ ऋषि कहने लगे राम तुम यज्ञ नहीं कर सकते हो, क्यों? तुम्हारे पास पत्नी सीता देवी नहीं है। किंतु रामचंद्र बोले नहीं मुझे तो यज्ञ करना ही है। तो वशिष्ठ कहने यज्ञ करना है तो और कोई दोबारा शादी कर लो। रामचंद्र कहे नहीं मैं तो सीता छोड़कर किसी शादी नहीं कर है, क्योंकि रामचंद्र ने कहा ये मैंने पहली प्रतिज्ञा कर चुके, क्या प्रतिज्ञा किया, एकमात्र सीता छोड़कर के दूसरे के मैं पत्नी के रूप में स्वीकार नहीं करते। तो आप वशिष्ठ ऋषि कहना तुम यज्ञ कर नहीं सकते, यज्ञ करने के लिए क्या जरूरत होता है, पत्नी की जरूरत, क्योंकि पूर्णाहुति के समय पति पत्नी यज्ञ में आहुति देते हैं।
किंतु रामचंद्र कहने लगे गुरुदेव और कोई विकल्प कोई दिखे दिखाइए बिना विवाह करते हुए मैं ये यज्ञ भी करूं कैसे हो। तब उस समय वशिष्ठ ऋषि ने कहा हाँ एक विकल्प पद्धति है। विकल्प पद्धति क्या है? तुम एक स्वर्ण सीता तैयार करो, सोने की सीता तैयार करो। तब उस समय भगवान रामचंद्र ने क्या की स्वर्ण सीता तैयार की, उसके प्राण प्रतिष्ठा भी किया है। स्वर्ण सीता तैयार करके प्राण प्रतिष्ठा करके फिर अपने बाएं के तरफ सीता देवी के बैठा करके यज्ञ आहुति देने लगे। और यज्ञ जब समाप्त हो गया विसर्जन होता है उस समय है, उस समय विसर्जन जब हो गया सीता तो स्वर्ण सीता कहने लगी रामचंद्र के मेरा गोती क्या हो, मैं हम कहाँ जाएंगे है। तो उस समय भगवान रामचंद्र ने कहने लगे देखो हे स्वर्ण सीता मैं जब दापर युग में कृष्ण के रूप में मैं प्रकट हूं आप लोग उस समय गोपी गर्भ में जन्म और गोपी स्वरूप धारण करोगे है और फिर मैं आप लोग की शिकार कर लूंगा। तो वही समस्त जो है स्वर्ण सीता है। रामचंद्र हर साल यज्ञ करते थे और हर साल नए नए स्वर्ण सीता प्रस्तुत करते थे, उसके जब विसर्जन देते वही समस्त स्वर्ण सीताएं ब्रज में गोपी शरीर धारण भी किया। ये समस्त वर्णन किया गया है। कहने की तात्पर्य क्या है, उनके भी प्रतीक उनके भी भगवान रामचंद्र ने उनको तो प्रतिश्रुति दिया ये आप लोग के मैं शिकार करूंगा, इसलिए दापर युग में वही राम कृष्ण के रूप में आकर के वह समस्त स्वर्ण सीता की भी है वचन पूरा किया। ये समस्त दिखाते जा रहे हैं। इसके अलावा अनेक कथाएं हैं। देखो सत्ययुग में बलि महाराज की कथा भी है। बलि महाराज जब यज्ञ करने लगे उस बलि महाराज के यज्ञ स्थल में अदिति नंदन है, अदिति नंदन वामन देव भगवान पधारे। आप बलि महाराज के बोले मुझे कुछ दान दीजिए। बोले क्या दान दीजिए? मुझे त्रिपाद भूमि दान दीजिए। दिखाया छोटे छोटे पैर है। और उस समय बलि महाराज की बेटी कन्ना रत्नावली है और रत्नमाला है। वामन देव भगवान कैसे सुंदर रूप दर्शन करके मन ही मन चिंतन करने लगे यदि मेरे बालक होते मैं इसको अपने स्तनपान कराते दुग्धपान कराते। उस समय वामन देव भगवान मन में विचार करने लगे मैं वंचाकल बत्र हूं अति अवश्य तुम्हारे स्तन मैं पान करूं। किंतु इसके पश्चात वामन देव भगवान जब बलि महाराज से बलि महाराज से जब भूमि ग्रहण करने लगे विशाल त्रिविक्रम रूप धारण करके बलि महाराज के स्वर्गलोक और पृथ्वीलोक नाप लिया और फिर बोले और एक पैर कहाँ रखूं। तो बलि महाराज विचार करने लगे मैं तो सब दिया अपने को नहीं दिया। बोले हे प्रभु अपने जो दिव्य चरण कमल जो है मेरे सिर पर रखी। उस समय वामन देव भगवान बलि महाराज के मस्तक पर अपने पैर रख करके उनको सुतल लोक में पहुंचा दिया और ना उसके पास में बंधन कर दिया। इसको देख करके बलि महाराज के कन्ना रत्नमाला कहने ये कैसे धूर्त है, दिखाया छोटे छोटे पैर और दान लेने के समय मेरे पिताजी के सारे ले लिया है, कैसे धूर्त है ये कपट है। इसलिए उस समय रत्नावली कहने लगी ये इसको तो मैंने सोचता पहले स्तन पान कराऊंगी है, इसके स्तन की स्तन में कालकूट 20 लगा करके इसको मैं मार डालूंगा। तो उस समय भगवान वामन देवी मनी मन करने लगे मैं भगवान हूं मुझे तो मार नहीं सकते किंतु तुम्हारी इच्छा मैं पूरा करूं। तो वही बोली महाराज के कन्ना रत्नावली कृष्ण लीला में
क्या होकर जन्म लिया? पुतना होकर के जन्म लिया है, जिसके पुतना मोक्षण लीला बताया गया सुखदेव गोस्वामी पाद द डिलीवरेंस ऑफ पुतना, पुतना मोक्षण लीला भी कथा गया है। और दूसरी रामलीला में और भी एक कथा है, कौन सा कथा है? सूर्पनखा की कथा आ जाता है, जब भगवान रामचंद्र दंडकारण्य में थे, रामचंद्र के ऐसे सुंदर कमनीय रूप देख करके रावण के बहिन सूर्पनखा सुंदर रूप धारण करके आ गई है, और रामचंद्र के बोले ये देखो मैं अपने पत्नी के लिए मैं ढूंढ रही हूं, घूम रही हूं, आप जैसे सुंदर पुरुष और मैं जैसे सुंदरी स्त्री जुगल जुड़ी सरकार हम, इसलिए मेरे इच्छा है आपके साथ मेरा विवाह हो है। तो उस समय भगवान रामचंद्र ने कहा है ये मेरे पास मेरा पत्नी है, आपके साथ विवाह नहीं कर सकते है। तो इतने समय लक्ष्मण आ गए, लक्ष्मण के देख करके पुतना विचार करने लगे चलो इसके साथ विवाह करते, पुतना लक्ष्मण के कहने लगे मुझे मेरे साथ विवाह करो। तो उसमें लक्ष्मण कहने लगे ये देखो मैं आपसे कैसे विवाह कर सकता हूं है, क्योंकि मैं सेवक हूं दास हूं, आप यदि मेरे साथ विवाह करें आप भी दासी बन जाओ। तो पुतना सूर्पनखा कहने लगी मैं दासी थोड़ी हूं है, मेरे भाई रावण रावण की मैं बहन हूं है, मैं किसी के दास नहीं बन सकती। तो लक्ष्मण बोले मेरे साथ विवाह करके क्या फायदा, कुछ नहीं। फिर रामचंद्र के पास आई, रामचंद्र जी कहने लगे देखो मैं तो पहली कह दिया मेरा पत्नी है एक पत्नी व्रतधारी, मैं सीता छोड़ करके आपकी विवाह नहीं करते। तो आप उस समय सूर्पनखा क्या करने विचार करने लगे ये सीता जब तक रहेगी रामचंद्र तो हमें शादी नहीं करेगी, इसलिए इसको मैं खा लेती हूँ। इसलिए उस समय सूर्पनखा ने मायावी रूप धारण किया और सीता जी के गला पकड़ लिया खाने के लिए है। उस समय भगवान रामचंद्र ने किया कि लक्ष्मण को इंगित कर दिया और लक्ष्मण ने किया कि विशाल एक तलवार के द्वारा सूर्पनखा के नाक और कान कर दिया। सूर्पनखा क्या हो गया? कुरूपा हो गई है, सूर्पनखा जिसके नाक और कान कट जाए, विशेष के स्त्रियों के सौंदर्य कहां पर होता है? नाक के ऊपर, जिसके नाक जितना सुंदर होगा वो उतना ही सुंदरी होती है। जिसके नाक नाक ही हमारे सुंदर जता मुखमंडल के नाक क्या करता है? सुंदरता के विचार दिखाते, सुंदर जता के विचार, तुम कितने सुंदर हो कि सुंदरी हो है? है? अभी ये चल रहे ना सब अपने नाक का मुंडल करके रखते इसलिए कोई देख नहीं पाते तुम्हारे नाक कैसे है, थपड़ा है कौन सा नाक है तुम्हारा। तो सूर्पनखा के जब नाक कन कट गई वो तो बिल्कुल है आघात प्राप्त सप्तक सर्प के भांति सांप के भांति तिल बुलाने लगे, मैं इसके प्रतिशोध लेता है। किंतु देखो भगवान रामचंद्र उस समय भी सूर्पनखा की भी मनी मन बर दे दिया है, मैं वंशा कल्पतरु होने के नाते मेरे पास कोई भी किस इच्छा लेकर के आ जाता है, आकांक्षा लेकर के आ जाता है, हम उनकी इच्छा के पूरा कर देते। इसलिए भगवान रामचंद्र मनी मन सूर्पनखा के बोले जाओ द्वापर युग में मैं राम के एक कृष्ण के रूप में प्रकट होऊंगा और आप उस समय कुब्जा के रूप में प्रकट हो, मैं उस समय आपकी सारी इच्छा को मैं पूरा कर दूं। वही सूर्पनखा है राम एक कृष्ण के लीला में कुब्जा के रूप में प्रकट हुए
इसके बाद की कथा जो है ये कृष्ण वृंदावन से मथुरा पधारे और उस समय कुब्जा के साथ मिले और इस समस्त लीला वर्णन है और दूसरी बात यह भी कहते हैं है देखो प्रश्न सुता का सुतपा की भी कथा में वर्णन किया गया है प्रश्न और सुतपा ये हजारों साल तक ये लोग कठोर तपस्या किया भगवान विष्णु के भगवान विष्णु प्रकट होने के बाद प्रश्न सुतपा कहने लगे या आपके भांति एक मुझे पुत्र प्रदान करें उस समय भगवान विष्णु कहने लगे मेरे भांति पुत्र तो संभव नहीं है हैं किंतु तथापि आपको मैं वर देता हूँ आपके तीन जन्म में पुत्र होकर के जन्म लूंगा इसलिए पहले कहा जाए इतनी प्रश्न गर्भा भगवान के नाम दूसरी है कश्यप अदिति नंदन के रूप में वामन देव के रूप में प्रकट हुए और तीसरी कंस के कारागार में देवकी और वसुदेव के पुत्र के रूप में प्रकट हुए और दूसरी एक कथा भी है ये द्रोण और धरा है द्रोण माने पर्वत धरा मीन्स पृथ्वी पृथ्वी और पर्वत दोनों मानो पति पत्नी के रूप धारण करके ब्रह्मा जी के तपस्या आदि करने लगे हजारों साल ब्रह्मा जी प्रकट हुए ब्रह्मा जी कहने लगे द्रोण धरा वर मांगो वरण वरण ब्रूही वर मांगो उस समय द्रोण धरा कहने लगे प्रभु भगवान विष्णु के प्रति हमारे वात्सल्य भाव उदित हो पुत्र नहीं मांगा क्या मांगा भगवान के प्रति वात्सल्य भाव हो पुत्र नहीं हो तो वात्सल्य भाव कहां से आ जाए है इसलिए ब्रह्मा जी के वचन को रक्षा करने के लिए स्वयं भगवान क्या कि है गोपाल के रूप में प्रकट हुए यहां पर एक तत्व सिद्धांत ये दिखाते हैं कृष्ण के नित्य माता पिता नंद जसोदा और वही लीला को जगत में प्रकट करने के लिए नंद जसोदा जब नित्य गोलोक वृंदावन धाम में प्रकट हुए इस ब्रह्म वृंदावन धाम में प्रकट हुए उस समय द्रोण और धरा नंद जसोदा के हृदय में प्रवेश किया और स्वयं कृष्ण नंद जसोदा के पुत्र होकर के जब प्रकट हुए लीला आदि करने लगे उसे नंद द्रोण और धरा उसी प्रकार वत्सल रस आस्वादन करने लगे ये विचार दिखाया गया है हाँ संजय अनेक लीलाएं हैं एक एक करके बताओ कितने बताती जाए सकड़ासुर वध हिरणाक्ष के पुत्र उत्कच एक समय लोमहर्ष ऋषि के आश्रम में जितने भी वृक्ष था पेड़ था उसको कुचलने लगे तोड़ने लगे उस समय ऋषि क्रोधित होकर के उनको उत्कच को क्या दिया अभिशाप दे दिया है या तू देहरोहित हो जा है? तब उस समय उत्कच रमेश जी के चरण में आकर के प्रार्थना कर लेगी ये मेरा उद्धार कैसे होगा तब समय रमेश जी ने कहा दापर युग में भगवान कृष्ण आकर के तुम्हें उद्धार करेंगे वही जो है सकटासुर के उद्धार भी किया है तिनावर्त पांडु देश के राजा सहस्राक्ष दुर्वासा ऋषि के जो है सम्मान नहीं दिया है साधु के सम्मान नहीं दिया दुर्वासा ऋषि सम्मान नहीं दिया एक बार दुर्वासा ऋषि पधारे और राजा ने उसको सम्मान नहीं किया बैठने तक आसन भी नहीं दिया उनके पूछा ही नहीं कुछ है अरे संत महात्मा गुरु विष्णु महाराज आप कैसे हैं है? क्यों पूछा ही नहीं कुछ तब उस समय दुर्वासा ऋषि अभिशाप दे दिया अरे मूर्ख साधु के सम्मान करना नहीं जानते हो है
अरे बैठने के देने के तो आसन नहीं है, कोई भी बात नहीं है, है? कम से कम तो पूछा, पूछना तो चाहिए, कुशल वार्ता, ये महाराज आप कैसे हो? अरे इतना ही तो वचन तो है, वचन है किम दरिद्रता, वचन है ना किम दरिद्रता, वचन में क्या दरिद्रता है तुम्हारा? भगवान ने इतने सुंदर मुख दिया, जिया दिया, है? पूछ सकते तो है, ये महाराज आप कैसे हो, कौन सा पैसा लग जाता है ना महाराज में, पैसा मांगेगी खाने के थोड़ी मांगेगी, डरते तुम हो, है? इसलिए दुर्वासा ऋषि क्रोधित हो गया, मूर्ख साधु के साथ व्यवहार करना नहीं जानते हो, हाँ जा तू देह रहित हो जा, है? इसलिए दुर्वासा ऋषि के अभिशाप से है वो सहस्राक्ष राजा तृणावर्त होकर के जन्म लिया, और फिर भगवान कृपा करके उनके भी वध किया। ऋषि वाक्य के रक्षा करने के लिए स्वयं भगवान कृष्ण प्रकट हुए, और इसके आगे भी अनेक कथाएं हैं। टाइम तो हो गया 9:30 है, नल कुबेर मणिग्रीव के उद्धार है, नारद जी के अभिशाप से नल कुबेर और मणिग्रीव, ये जमला अर्जुन वृक्ष होकर जन्म लिया, उनके उद्धार करने के लिए स्वयं भगवान दामबंधन लीला भी प्रकट किया है। नमामि सारं सचिदानंद रूपं लसद कुंडलं गोकुले व्रजमानं जसोदाभियोलु खलाब्धावमानं परामृष्टमोत्तं तत द्रुत गोपाल रुदन्तं मुहुर्नेत्रं जुग्ममृजान्तं कराम्बुजयुग्मेन सातङ्कनेत्रं मुहुर्शासकम्प श्रीरेखाङ्ककण्ठ स्थितगैव दामो दरं भक्तिवान् नमामि सारं सच्चिदानन्दरूपं लसद्कुण्डलं गोकुले राजमानं। ये समस्त बहुत सुंदर कथाएं जो है वर्णन है, विशेषकर के ब्रह्मा विमोहन लीला भी कथा है। एक कार्य एक लीला करने के लिए हजारों लीला करते हैं, एक कार्य प्रभु करें 5 साल अनेक लीला दिखाए है। क्योंकि कृष्ण जो गोवत्स आदि जो चारण आदि करते हैं उसे गायों की मन में भी इच्छा हो। ये कृष्ण केवल अपने माँ जसोदा के स्तन पान करते हैं, यदि कृष्ण हमें भी स्तन पान करते हैं तो गायों की ये इच्छा होने के नाते स्वयं कृष्ण ब्रह्मा के हृदय में गोवत्स है बछड़े की चोरी करने के लिए प्रेरणा दे दिया है। ये समस्त लीला भी वर्णन किया गया है, जिसे ब्रह्म विमोहन लीला है, ये समस्त भी दिखाया गया, अघासुर बकासुर वध आदि के द्वारा दिखाया भक्तों की वाक को कैसे रक्षा करना है, अनेकों लीला आदि वर्णन हुआ, और विशेष करके गोपियों के साथ रास विहार आदि किया, सर्वोत्तम जो लीला, इस प्रकार कृष्ण वृंदावन की लीला आदि प्रकट करके प्रकट के पश्चात फिर मथुरा आदि के लीला भी दिखाया गया है, ऐसे कंस वध आदि दिखाया गया है। विशेष करके जो क्या बोले जय विजय के अभिशाप जो था है, अर्थात चतुष्सन सनक सनंदन सनातन सनत कुमार, ये चार कुमारों जो
जय विजय के अभिशाप दिया, जाओ तुम लोग मर्त लोग में असुर होकर जन्म लो। तीन जन्म लोग असुर होकर जन्म लिया है ऐसा। उसके कहते हैं हिरण्यक हिरण्यक्ष हिरण्यकशिपु सत्य युग में, रावण कुंभकर्ण त्रेता युग में, और दापर त्रेता युग हाँ दापर युग में राव क्या बोले शिशुपाल दंत भक्त। ये समस्त लीला आदि प्रकट करना है, इसलिए स्वयं भगवान नित्य गोलोक वृंदावन धाम से अपने परिक्रमों के साथ प्रकट हुए हैं। इसी प्रकार मुख्य लीला और ये मुख्य कारण और गौण कारण हमारे आचार्य पाद ने दिखाया। इससे विशेष करके जो है गोपियों की परक्या प्रेम महात्म के जगत में प्रकट करना है। गुरु प्रेमानंदे बोलो गोविंद बोलो हरि गोपाल बोलो। अरे प्रभु जी आप कैसे हैं? मधुसूदन प्रभु जी बहुत दिन हो गया आपसे कोई वार्तालाप नहीं हुई। जय श्री राधे कंठा हरे कृष्णा। और सब ठीक ठाक है राधा सुंदरी? अच्छा अच्छा और सब ठीक ठाक है? और केशव जी कैसे ठीक है? और कृपा तो सब होती जा रही है पूजा दी। केशव कैसे ठीक है? आज जन्माष्टमी पालन कर रहे अच्छी तरह से? बेटी के क्या सजा सजा दिया? क्या मठ में आई है? कहाँ पर? रमन बिहारी गौड़ी मठ में ना कहाँ आई है? अच्छा अच्छा दीदी भी आ गई। अरे है अरे सब ठीक ठाक है? उसके अरे उनके बुखार था, बुखार चला गया है? राधाकांत दीदी सब ठीक ठाक है? अच्छा कहाँ पर है अभी? वृंदावन में हो कि? अच्छा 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 और हमारे ढक वो भी आ गया अनादि कृष्ण। अच्छा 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 बहुत सुंदर। और साथी सब ठीक है? बेटा ठीक है? हाँ हाँ सब ठीक ठाक चल रहे सब? हाँ देखो वो ट्रेन के टिकट कहाँ पर मिलता है नहीं मिलता है देखो आप, क्योंकि आप अधिक हाँ आप देखो उसमें भुज का जो प्रक्रिया है ट्रेन के कितने लोग जाते हैं क्या करते हैं। और फ्लाइट तो बहुत एक्सपेंसिव होगा शायद, इतने लोगों के फ्लाइट व्यवस्था करना मुश्किल हो जाएगा। हाँ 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 ट्रेन का वो टिकट क्या रिजर्वेशन है कि नहीं है देख ले। हाँ वो 23 तारीख को भागो दे, हम 20 तारीख को जाना है। मैं सोचा था जो सभी भक्तों के जाए 20 तारीख को भेज देते हैं, 21-22 तारीख को पहुँच जाएंगे तब ठीक रहेगा, एक दिन पहले पहुँच जाना ठीक रहेगा। इक्कीस नवंबर हाँ नहीं 21 नवंबर तो मैं रहूँगा आई होप सो। 22 नवंबर जो है शायद वो रमन बिहारी गोड़े में शायद होगा, 21-22 शायद मेरा प्रोग्राम होगा शायद। बातसरी जी उत्सव जो है सैटरडे संडे है। हाँ हाँ वार्षिक जो है एनुअल फंक्शन जो है 21-22 होगा शायद, आई होप सो आई विल बी देयर। है ये लोग इतने कंप्लेंट मुझे करते हैं